passion, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna let it rain. Tonight we gonna let it rain. Tonight we gonna let it rain. Just like the sunrise, we gonna let it rain. तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। वेलकम टू माय चैनल। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे एक गेमिंग कीबोर्ड के बारे में जो कि है रेड गियर का शैडो ब्लेड। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि मेरे चैनल पे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर आप बेस्ट गेमिंग कीबोर्ड ढूंढ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह आए हैं। इस कीबोर्ड में आपको बहुत से ऐसे फीचर्स और बहुत से ऐसे मोड्स देखने को मिल जाएंगे जो आपको पूरा गेमिंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेंगे। तो ये है वो बॉक्स जिसके अंदर है हमारा गेमिंग कीबोर्ड और इस मॉडल का नाम है MK853 और ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसमें आपको 22 स्पेक्ट्रम मोड मिल जाएंगे, जिसका मतलब कि आप अपने कीबोर्ड के RGB लाइट को 22 तरीक़ों से चेंज कर सकते हैं और जो आपको बेस्ट लगे उस पर आप सेट कर सकते हैं और फुल गेमिंग का मज़ा उठा सकते हैं। इसके साथ आपको रिस्ट पैड मिलता है जो आपके हाथों की ग्रिप के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो आइए जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। हालांकि इसकी अनबॉक्सिंग पहले से ही हो चुकी है, जो कि आप बॉक्स के चिथड़ों को देख के अंदाज़ा लगा ही सकते हैं। अबे साले, कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। कैसा लगा मेरा मजाक? हाँ भाई, ये सब चेक करना पड़ता है कि हमारा माल सही सलामत है कि नहीं। तो की साउंड तो आपको आ ही रही होगी, तो फटाफट अब इसको निकालते हैं बाहर। तो सबसे पहले ये ऊपर रिस्ट पैड रखा हुआ है, उसको रखते हैं हम बाहर। उसके बाद हम निकालते हैं अपना कीबोर्ड। थोड़ा और पास से देखिए। तो ये कैसा लग रहा है आपको, कमेंट करके ज़रूर बताना। इस कीबोर्ड में एक और ख़ास बात है कि इसके साथ आपको वॉल्यूम नॉब बटन भी दिख जाता है। तो ये है यूज़र मैनुअल इस कीबोर्ड का, तो इसको देखने की ज़रूरत तो है नहीं, इसको रखते हैं हम साइड में पहले। एक मिनट यार, इसमें कुछ केस इंस्ट्रक्शंस दिए हैं जिसको हम बाद में देखेंगे। तो अब जब हमारा कीबोर्ड बाहर आ ही चुका है तो इस बॉक्स की हमें कोई ज़रूरत नहीं, तो इसको हटा देते हैं और इन वायर्स को अच्छे से समेट लेते हैं। वायर्स ज़्यादा लंबी नहीं है, 2 मीटर के आसपास होगी। तो ये USB 3.2 है और साथ में केबल प्रोटेक्टर भी इसके साथ लगा हुआ है। तो अब जल्दी से रिस्ट पैड को बाहर निकाल देते हैं और अपने कीबोर्ड से कनेक्ट करते हैं। तो ये बाहर आ गया हमारा रिस्ट पैड। अब जल्दी से करते हैं इसको कनेक्ट। तो दोनों जॉइंट्स को कनेक्ट करके हम इसको अच्छे से लगा लेंगे। और मैं आपको बता दूं, खेलते टाइम इसकी ग्रिप वाकई बहुत ही अच्छी है और आपका पूरा हाथ उसके ऊपर अच्छे से आ जाता है। तो ये है वो वॉल्यूम बटन जिसको आप यूज़ करके अपना वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं और प्लस अपने म्यूज़िक को या वीडियो को प्ले और पॉज भी कर सकते हैं उसको क्लिक करके। और इसके कीज़ की साउंड काफ़ी सेटिस्फाइंग है, गेम खेलते वक्त काफ़ी अच्छा लगता है। तो पीछे के साइड कुछ स्टिकर्स और इसकी ब्रांडिंग दी गई है और साथ में आपको ये 2 स्टैंड्स देखने को मिल जाते हैं जिससे आप इसकी ग्रिप और भी अच्छी कर सकते हैं। तो अब रात के अंधेरे में देखो ये आपको कैसा लगता है, मतलब कि कमरे के अंधेरे में। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है भाई। इस लाइट को देख के लग रहा है कि अब दिवाली वाले दिन इसी का यूज़ करना होगा। वाकई कमाल की लग रही है। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताओ। अब मैं इसके मोड्स आपको चेंज करके दिखाता हूँ और वो चेंज कैसे होती है, जब आप यूज़र मैनुअल को पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अबे ये तो बंद हो गया, 22 मोड्स खत्म। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। लेकिन तुम्हारा भाई है ना, अभी इसको ऑन कर लेगा। तो देखा आपने। तो भाई लोग, कैसा लगा आपको ये गेमिंग कीबोर्ड, नीचे कमेंट करके बताओ।
और इसका प्राइस लगभग 2500 के आसपास है। तो अगर आप सोच रहे हो कोई गेमिंग कीबोर्ड लेने का और आपका बजट है 3000 के आसपास, तो ये वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड आपके लिए हो सकता है। और हमने इसे अमेजॉन से परचेस किया था। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग। ओ हेलो, सब चलेगा क्या? ज़रा रुकना, थोड़े सस्ते शॉर्ट्स देखते हुए जाना। Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible.